Hello everyone, in this video we are going to learn a very beautiful poem I Remember by Thomas Hood. In this poem, he wants to make us remember our childhood. Before we start, let's discuss some difficult words. Morn means morning, peeping means looking through a narrow opening. Okay, कहीं से झांकना या देखना. Slender, gracefully slim. Childish, here childlike. Okay, actually childish means stupid. Okay, बेवकूफ़ी भरा कुछ, लेकिन here childlike. Ignorance, lack of knowledge. So let's start. I remember the house where I was born, the little window where the sun came peeping in at morn. He never came a wink too soon, nor brought too long a day. But now I often wish the night had borne my breath away. Okay? मुझे वो घर याद है. आई रिमेंबर द हाउस वेयर आई वॉज बॉर्न, जहाँ पे मेरा जन्म हुआ था. द लिटिल विंडो वेयर द सन केम पीपिंग इन एट मॉर्न, और सुबह जिस खिड़की से ये सन झांकता था, देखता था, वो खिड़की भी मुझे याद है. वो छोटी सी खिड़की भी मुझे याद है. ही नेवर केम अ विंग टू सून, नॉट ब्रॉट टू लॉन्ग अ डे. वो सूरज ना तो कभी बहुत जल्दी ढल गया और ना ही दिन उसने बहुत बड़ा किया. कहने का मतलब ना तो वह जल्दी ढलता था और ना ही बहुत देर में ढलता था, यानी वो अपने समय पे ही ढलता था. वो अपने टाइम का पंक्चुअल था. वो सब मुझे याद है. बट नाउ आई ऑफन विश द नाइट हैड बॉर्न माई ब्रेथ अवे. लेकिन अब मैं सोचता हूँ, अक्सर आई ऑफन विश, मैं अक्सर ये सोचता हूँ, विश करता हूँ कि हैड बॉर्न माई ब्रेथ अवे. बॉर्न ईयर कैरीड. ओके, सो वो रात जो है, ये रात मेरी सांसों को ले जाए, यानी अब मैं जीना नहीं चाहता हूँ. बिकॉज मेरा जो बचपन था वो बहुत खूबसूरत था, बहुत खुशियों से भरा, बेफिक्री से भरा हुआ था. लेकिन आज मेरी उम्र हो गई है, अब वो खुशी मुझे नहीं मिलती है. अब जैसे इस संसार में जीने की इच्छा नहीं रही. आई रिमेंबर द रोजेज रेड एंड वाइट, द वायलेट्स एंड द लिली कप्स, दोज फ्लावर्स मेड ऑफ लाइट, the lilacs where the robin built, and where my brother set the laburnum on his birthday. The tree is living it. Okay, मुझे वो रोजेज़ याद हैं, वो रेड एंड वाइट रोजेज़ याद हैं, मुझे वो वायलेट्स याद है. ये सब फ्लावर्स के नेम है, वायलेट्स, लिली का. ओके, एंड लिलैक्स, ये सब फ्लावर्स के नेम है, ट्रीज़ के नेम है. मुझे वो रोजेज़, मुझे वो रेड वाइट रोजेज़, वायलेट्स, लिली के वो सारे फूल मुझे याद हैं. मेड ऑफ लाइट. अब मेड ऑफ लाइट का मतलब यहाँ ये होता है कि जैसे वो इतने सुंदर थे, उनमें इतनी चमक, इतनी प्रकाश थी कि वो बहुत ही सुंदर लगते थे. जैसे लगता था कि वो ईश्वर का एक वरदान हो, कुछ ऐसा सेंस निकल रहा है यहाँ पे. द लिलैक्स वेयर द रॉबिन बिल्ट. मुझे वो लिलैक्स भी याद है जहाँ पे वो रॉबिन, इट इज़ अ टाइप ऑफ बर्ड, रॉबिन इज़ अ टाइप ऑफ बर्ड, जहाँ पे रॉबिन अपना घोंसला बनाती थी. मुझे वो लिलैक्स भी याद है. एंड वेयर माई ब्रदर सेट द लेबरनम, इट इज़ ऑल्सो अ काइंड ऑफ ट्री. ओके, सो वो लेबरनम ट्री जो मेरे भाई ने अपने बर्थडे पे लगाया था, वो पेड़ अभी भी वहाँ पे है. वो पेड़ भी मुझे याद है. यानी मुझे वो रोजेज़ याद हैं जो रेड वाइट कलर्स के थे, वायलेट्स, लिलीज, वो सारे फ्लावर्स याद हैं जो प्रकाश से भरे होते थे, यानी जो सकारात्मकता से भरे होते थे. द लिलैक्स वेयर द रॉबिन बिल्ट, और वो पेड़ जहाँ पे रॉबिन पक्षी अपना घोंसला बनाता था, मुझे वह भी याद है. और वो जगह भी याद है, वो पेड़ भी याद है, जिस जगह पे, जिस पेड़ को मेरे भाई ने लगाया था अपने बर्थडे के दिन, वो पेड़ अभी भी वहाँ है. I remember where I was used to swing and thought the air must rush as fresh to sail on the wing. My spirit flew in feather then, that is so heavy now, and summer pools could hardly cool the fever
ऑन माई ब्रो। मुझे वो जगह भी याद है जहाँ पे मैं झूला करता था। आई यूज टू स्विंग, जहाँ पे मैं झूला करता था। एंड ये सोचा करता था ठंडी ठंडी हवा बहे, ताज़ी ताज़ी हवा बहे, और वो हवा मेरे पंख को, जो मेरी आत्मा का पंख है, उसको ढक लेती थी, और मेरी आत्मा जैसे उन अपने पंखों पे उड़ करके चली जाती थी। यानी इतना मेरा मन प्रसन्न होता था झूले पे झूलते हुए, जब ठंडी हवा मुझे लगती थी कि ऐसा लगता था कि मैं उड़ने लगा हूँ। तो वो सब चीज़ भी मुझे अभी याद है, वो जगह, वो दिन, वो खुशी मुझे अभी याद है। दैट इज़ सो हैप्पी नाउ। लेकिन वही मेरी सोल, वही आत्मा, वही मेरा मन जो उस टाइम इतना खुश होता था, आज वो इतना भारी है। एंड द समर पूल्स कुड हार्डली कूल द फेवर ऑन माई ब्रो। और यह ब्रो आईब्रो होता है ना, यानी यहाँ पे फोरहेड, माथे से रिलेटेड है। यानी मेरे सिर पे जो बुखार है, जो तकलीफ़ है, जो परेशानियाँ हैं, जो चिंता है, आज ये जो ठंडी हवा बहती है ना, वो भी उसको, उस बुखार को, उस चिंताओं को दूर नहीं कर पाती है। यानी वही मन जो एक समय ऐसा लगता था हवाओं के साथ उड़ रहा है, वही मन आज बहुत भारी है, आज बहुत तनाव है और बहुत चिंता है। बचपन की वो खुशियाँ अब नहीं रही। आई रिमेंबर द फर्स्ट ट्रीज डार्क एंड हाई। आई यूज्ड टू थिंक देयर स्प्लेंडर टॉप्स were close against the sky. It was a childish ignorance, but now it is little joy to know I am farther off from my heaven than when I was a boy. मुझे वो फर ट्री भी याद है जो डार्क, यहाँ घने से, डार्क एंड हाई, जो बहुत ऊंचा होता था, बहुत घना और ऊंचा होता था। आई यूज टू थिंक देयर स्प्लेंडर टॉप्स वर क्लोज अगेंस्ट द स्काई। और ऐसा लगता था कि उसका नुकीला जो सिरा है, नुकीली चोटी जो है उसकी, उसका सिरा आसमान को छू रहा है। इट वॉज अगेंस्ट द स्काई, आसमान को, और आसमान को उसका सिरा छू रहा है। इट वॉज अ चाइल्डिश इग्नोरेंस। हालांकि अब ये मुझे पता है कि यह बचपना था, मेरी बच्चों जैसी एक हरकत थी, ये मेरी अज्ञानता थी। बट नॉट इज लिटिल जॉय टू नो आई एम फार्दर ऑफ फ्रॉम माई हेवन देन व्हेन आई वॉज अ बॉय। लेकिन अब ये जान करके कि मैं उस स्वर्ग से, उस हेवन से बहुत दूर हूँ, ठीक है, यानी सच्चाई में वो फर ट्री का जो सिरा था, जो स्लेंडर टॉप्स थे, वो आसमान को नहीं छूते थे। ये जान करके भी मुझे कम खुशी होती है, इन कंपेरिजन विद जो खुशी मुझे ये जान करके हुआ करती थी कि वो आसमान को छू रहे हैं। यानी जब मैं छोटा था, जब मैं बॉय था, यंग था, बच्चा था, उस टाइम पे मुझे जो खुशी होती थी ये सोच करके कि आसमान में इस फर ट्री के स्लेंडर टॉप्स, नुकीले सिरे छू रहे हैं, मुझे जितनी खुशी होती थी उससे बहुत कम खुशी या ना के बराबर खुशी होती है आज जब मैं सयाना हो गया हूँ और मुझे ये समझ में आ गया है कि नो, देयर टॉप्स आर नॉट टचिंग द स्काई। ओके, so that's all for today. I hope you must have understood the poem. Thank you.